नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी चैनल मल्टी इन्फो में। आज हम सीखेंगे कि अगर छोटे बच्चों को खांसी हो जाए तो उसके लिए हम घर में ही कौन से उपचार कर सकते हैं। उनमें सबसे असरकारक जो है वो आज हम सीखेंगे। इसके लिए हमें चाहिए 1 चम्मच शहद। हम शहद के फ़ायदे तो जानते ही हैं कि शहद हमारी हेल्थ के लिए कितना इफ़ेक्टिव होता है। शहद वेट लॉस के लिए भी अच्छा होता है, स्किन के लिए भी अच्छा होता है और खांसी ज़ुकाम हो जाए तो भी वह उतना ही असरकारक होता है। इसलिए हम खांसी में सबसे असरकारक जो उपाय है उसके लिए हम लेंगे 1 चम्मच शहद और ये है सूखी हुई अदरक का पाउडर। इसे आप घर पे भी बना सकते हैं और ये कहीं भी आपको आयुर्वेदिक के स्टोर में भी मिल जाएगा। और तीसरा जो हमें चाहिए वो है काली मिर्च का पाउडर। वो हम इसमें से क्रश करके डाल लेंगे। अब हम इसे कैसे तैयार करते हैं ये मैं आपको बताऊंगी। उसके लिए आपको चाहिए एक छोटा सा बाउल लीजिए, उसमें ये जो 1 चम्मच शहद हमने लिया है वो हम डालेंगे उसमें। फिर आधा से पौना चम्मच सूखी हुई अदरक का पाउडर डाल देंगे। फिर उसमें काली मिर्च थोड़ी सी क्रश करके डाल देंगे। अब इन 3 चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखिए, ये मिक्स करने से एक अच्छा सा पेस्ट तैयार हो जाएगा। अगर बच्चा रात को खांसी लेता है, उसकी भी नींद पूरी नहीं होगी, आपको भी परेशानी होगी, आपकी भी नींद पूरी नहीं होगी। अगर लगातार उसे खांसी आ रही है तो ऐसा पेस्ट आपको बनाने में सिर्फ 5 मिनट लगेंगे। ये पेस्ट बनाकर आप उसे ये 1 चम्मच खिला दीजिए। बच्चे की खांसी तुरंत दूर हो जाएगी। और याद रखिए, थोड़ी देर 15-20 मिनट आप उसे कुछ भी ना दें, इसके ऊपर पानी भी ना पिलाएं, ताकि ये उसके गले में पूरी तरह से कवर हो जाए और उसकी खांसी बैठ जाएगी। तो दोस्तों, ये रेमेडी आपको कैसी लगी और इसका असर कैसा रहा, आप प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइए। और मेरे अगले वीडियोस देखने के लिए मेरी चैनल मल्टी इन्फो को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। थैंक यू।